नमस्कार दोस्तों, मैं हिमालय द रूट्स ऑफ हिमालय से। मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ भटकटैया के बारे में। भटकटैया, जिसको संस्कृत में कंटकारी, हिंदी में भटकटैया और अंग्रेजी में येलो ब्रीड नाइट शेड कहा जाता है। तो मैं आपको बता देता हूँ भटकटैया के ऐसे तो बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, बहुत सारे लाभ होते हैं इसके। भटकटैया को आयुर्वेदिक मान्यता अनुसार भटकटैया स्वाद में कटु यानी कड़वी होती है, गुण में हल्की होती है, प्रकृति में गर्म होती है, कफनाशक होती है, पाचक होती है, अग्निवर्धक होती है। यह भटकटैया आपको दमा, खांसी, ज्वर, कृमि, दांत का दर्द, सिर का दर्द, मूत्राशय की पथरी, मिर्गी, उच्च रक्तचाप यानी हाई ब्लड प्रेशर में गुणकारी होती है। यूनानी पद्धति अनुसार भटकटैया दूसरे दर्जे की गर्म और खुश्क होती है यानी सूखी होती है। यूनानी पद्धति अनुसार यह पित्त विकार में, कफ में, खांसी में, दमा, पेट दर्द, पेट के अफारे में गुणकारी होती है यूनानी पद्धति अनुसार। तो मैं आपको आज भटकटैया के कुछ प्रयोग बता देता हूँ जो भटकटैया कई सारी चीज़ों में फ़ायदेमंद होती है। भटकटैया पहले मैं आपको खांसी के लिए बता देता हूँ। बहुत से लोग खांसी के लिए ही भटकटैया को जानते हैं। भटकटैया खांसी में भटकटैया का आपको पूरा पेड़ ले लेना है अगर आपको मिल जाता है तो। भटकटैया का पूरा पेड़, अगर पेड़ नहीं मिलता तो आप बाज़ार से ही जाके रेडीमेड काढ़ा ले आएँ भटकटैया का, वो भी उपलब्ध है बाज़ार में। ऐसे पेड़ मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है। भटकटैया के पूरे पेड़ को आपको, जितना बड़ा पेड़ है उस हिसाब से आपको उसमें पानी डालना है कि भटकटैया का पेड़ डूब जाए, और उस पानी को आपको बहुत देर तक उबालना है। यानी वो पानी जब तक 1/3 हिस्सा उसका उड़ ना जाए तब तक आपको उबालना है। फिर जब पानी बचे तो उस पानी को आपको छान के ठंडा करके कांच की बोतल में भर के रख देना है। उस काढ़े को आपको दिन में 2 बार पीना है, 4 से 5 चम्मच की मात्रा में। और कुछ ही हफ्तों में देखेंगे पुरानी से पुरानी खांसी आपकी बंद हो जाएगी, और जितना भी बॉडी में जमा हुआ कफ होगा ना, वो सारा मुंह के द्वारा बाहर आ जाएगा। तो ये खांसी के लिए था। दूसरा मैं आपको फोड़े और फुंसी के लिए बता देता हूँ। अगर बॉडी पे किसी के फोड़े फुंसी हो रहे हैं गर्मी से या किसी भी चीज़ से, तो आपको भटकटैया के बीज लेने हैं। पंसारी की दुकान से मिल जाएंगे। भटकटैया के बीजों को महीन पीसकर नारियल के तेल में मिलाकर और उसको फोड़े फुंसी के ऊपर लगा लें। ऐसा आप कुछ हफ्ते तक करेंगे तो फोड़े फुंसी अपने आप ही पूरे ख़त्म हो जाएंगे। दूसरा मैं आपको बता देता हूँ पेशाब की रुकावट के लिए। अगर किसी को पेशाब रुक रुक के आता है तो भटकटैया के पत्ते का रस आपको 1 चम्मच लेना है, और आधे कप मट्ठे में, यानी आधा कप मट्ठा हो, वही आपका 100 ml के समीप मट्ठा हो, और 1 चम्मच भटकटैया के पत्तों का रस, दोनों को मिलाकर दिन में 2 बार लेना है। कुछ दिनों तक लेना है, 6 से 7 दिनों तक। पेशाब की रुकावट दूर हो जाती है और पेशाब खुल के आता है। फिर मैं आपको बता देता हूँ मूत्राशय की पथरी के लिए। मूत्राशय की पथरी के लिए आपको भटकटैया की जड़ का चूर्ण, ये भी बाज़ार में मिल जाता है, सूखी जड़ भी मिल जाती है, चूर्ण दोनों मिल जाता है। भटकटैया की जड़ का चूर्ण आधा चम्मच की मात्रा में 4 चम्मच दही के साथ, आधा चम्मच भटकटैया का चूर्ण और 4 चम्मच दही, दोनों को मिक्स करके दिन में 2 बार खा लें। कुछ हफ्तों में, यानी 1 से 2 हफ्तों में पथरी बाहर आ जाएगी और मरीज को आराम मिल जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही तथ्यों को जानने के लिए हिमालय द रूट्स ऑफ हिमालय को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करें। अगर पसंद ना आई हो तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। किसी भी जड़ी के बारे में जानना हो तो नीचे कमेंट में लिख दें, मैं उसके बारे में वीडियो बना दूंगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए।